सड़कों पे चल रही हैं ये टर्किश खान कम्बैट व्हीकल्स किस तरह की हैं इनके क्या फीचर्स हैं ये बेसिकली जो बांग्लादेश की रैप बटालियन है उसके लिए इनको मंगवाया गया है तो लेट्स सी क्या मजीद डिटेल्स हैं वीडियो को आप लोग आखिर तक देखें वीडियो देखने से पहले চ্যানেল পে নিউ হয় তো চ্যানেল কো সাবস্ক্রাইব নির্মিত খান 4x4 এপিসিএ ডেলিভারি পেয়েছে র‍্যাপিড অ্যাকশন ব্যাটলিয়ান র‍্যাপ এর পাশাপাশি দক্ষিণ আফ্রিকার নির্মিত ম্যাক্স 3 এলএভি ডেলিভারি পেয়েছে র‍্যাপ গত 13ই নভেম্বর আউমিলিগ এর লকডাউনকালীন নিরাপত্তা নিশ্চিতের জন্য র‍্যাপ সদস্যদের এই আর্মার্ড ভেহিকল ঢাকার রাস্তায় ব্যবহার করতে দেখা গেছে তুরস্কের তৈরি প্রায় 20টি খান আর্মড পার্সোনাল ক্যারিয়ার এপিসিএ ডেলিভারি পেয়েছে বাহিনী আর দক্ষিণ আফ্রিকার নির্মিত ম্যাক্স থ্রি এলেভিয়ার সংখ্যাটি অজানা টার্কিশ খান ফোর টু ফোর এপিসিগুলো ড্রাইভার ও গানার সহ সর্বোচ্চ আটজন ক্রু বহন করতে পারে অস্ত্র রাইফেলেগুলি এবং বিস্ফোরক সেল থেকে সুরক্ষার জন্য এই এপিসিতে হাই লেভেল ব্যালিস্টিক ডিফেন্স ব্যবহার করা হয়েছে এটার উপরে রিমোট কন্ট্রোলড বা ম্যানুয়াল মাউন্ট করা ভারী মেশিন গান কিংবা গ্রেনেড লঞ্চারও বসানো যায় কোম্পানির তৈরি একটি লাইট আর্মড পার্সোনাল ক্যারিয়ার এর সর্বোচ্চ গতি ঘণ্টায় একশো দশ কিলোমিটার এবং রেঞ্জ সাতশো কিলোমিটার এনবিসি অর্থাৎ নিউক্লিয়ার বায়োলজিক্যাল কেমিক্যাল ফিল্টার রয়েছে যা সৈন্যদের বাড়তি সুরক্ষা প্রদান করে জটিল অপারেশন ট্রুপ প্রোটেকশন এবং কন্ট্রাক্ট অ্যাসল্ট মিশনে র্যাবের ক্ষমতাকে আরও বৃদ্ধি করবে যদিও পুলিশ র্যাবের মতো সামরিক কোডের বাইরের বাহিনী যাদের কাজ হল শুধুমাত্র আইনশৃঙ্খলা রক্ষা করা তাদেরকে শুধুমাত্র আইনশৃঙ্খলা রক্ষার জন্যই ভারী যুদ্ধযান দেওয়া মোটেও যুক্তিযুক্ত না অথচ বর্ডায়গার্ড বাংলাদেশ বিজিবি বাংলাদেশের ফার্স্ট লাইন অব ডিফেন্স বহিষত্রুর আক্রমণ করলে প্রাথমিক অবস্থায় আমাদের মিলিটারি কোড অনুযায়ী গার্ড বাংলাদেশ প্রতিহত করার দায়িত্ব থাকার পরেও সীমান্তে সাধারণ বাহন হিসাবে এপিসির মতো যানবাহনগুলো পায় না যেমন আমাদের মিয়ানমার সীমান্তে পুরোটাই মাইন বসিয়ে রেখেছে মিয়ানমারের সেনারা বিজিবির অবকাঠামোগুলোর উন্নয়ন সাথে এপিসি যোগ করে সীমান্তের নিরাপত্তা আরও পরিবর্তন আনা সম্ভব আপনারা কি মনে হয় জানিয়ে দেবে নিচের কমেন্ট বক্সে ये वीडियो आप लोगों ने देखी है यहां पे बंगला देश ने ये, आ, vehicles, आ, खान कम्बैट व्हीकल्स रिसीव कर लिए हैं ये बेसिकली टर्किश हैं और इनका इस्तेमाल बांग्लादेश की रैप बटालियन अब करेगी और लाइक इससे पहले काफी सारी फोर्सेस हैं जिन्होंने इनका इस्तेमाल किया है और अब बांग्लादेश ने भी इनको रिसीव कर लिया है बांग्लादेश ने काफ़ी देर से इनका ऑर्डर दिया हुआ था और फाइनली बांग्लादेश ने इनकी जो डिलीवरी है वो मौसूल कर ली है तो लाइक बहुत बहुत, बहुत ज़्यादा एक पावरफुल एक अच्छी टेक्नोलॉजी है जो कि बांग्लादेश हासिल कर चुका है और बांग्लादेश में ढाका की सड़कों पर इनको चलता दिखाया गया है तो बांग्लादेश अपनी डिफेंस की जो ताकत है उसको तेजी से बढ़ा रहा है जो कि बांग्लादेश के, के दुश्मनों के लिए एक बहुत ज्यादा खतरे की घड्डी बना हुआ है कि आखिर बांग्लादेश अपनी डिफेंस पावर इतनी तेजी के साथ क्यों बढ़ाता जा रहा है तो जाहिर से बात है यार इन कम्बैट व्हीकल्स को बांग्लादेश के अंदर सिक्योरिटी और बांग्लादेश के बॉर्डर्स पे भी इनका इस्तेमाल किया जाएगा और यहाँ पे सबसे ज्यादा जो बार्डर सिक्योरिटी है बांग्लादेश को इंडिया के साथ जो बॉर्डर बांग्लादेश का शेयर होता है उस पर जरूरत है तो यहाँ पे लाइक जितनी भी टेक्नोलॉजी है बांग्लादेश उसका इस्तेमाल इंडिया बांग्लादेश बॉर्डर पे कर रहा है और अपनी जो लेटेस्ट टेक्नोलॉजी है उसको डिप्लॉय कर रहा है इंडियन बॉर्डर्स पे ताकि अपने बॉर्डर्स को सेव कर सके सिक्योर कर सके और ये चीज़ किसी तौर भी इंडिया को पसंद नहीं आ रही है वेल well, वंस अगेन बहुत बहुत ज़्यादा मुबारक हो को बंग्लादेश रिकॉर्ड डिलीवरी हासिल कर रही है और आगे बांग्लादेश मजीद जो अभी डिफेंस स्टील्स हैं उनकी डिलीवरीज मौसू करेगा और आप लोगों के साथ अपडेट शेयर करेंगे आप लोग क्या कहेंगे आप लोगों को क्या कहना रहे जो भी कहना चाहते हैं लाजमी बताएं कमेंट सेक्शन में वीडियो को लाइक शेयर लाज भी करें अपना ख्याल रखिए अपने शेयर रखा भी आई विस यू टेल दैट टेक केयर लाफिस